हेलो गाइस, तो स्वागत है मेरे चैनल पे। तो फिर से आ चुका हूँ एक एमटी के साथ। तो इस एमटी आ चुका है आज मेरा वीडियो देख के, बहुत ही दूर से राजगंज से आ चुका है। तो इसका एक्चुअली साउंड चेक करो आप लोग। सबसे पहले बहुत ही गंदा नॉइज़ है। तो नॉइज़ तो आप लोग चेक कर लिए। तो इस बाइक का एक्चुअली प्रॉब्लम है क्या, तो सबसे पहले खोल के देखेंगे। तो कस्टमर ने बता रहा था एक भी सर्विसिंग शोरूम से नहीं किया, तो कुछ दिन से ही अचानक ये साउंड आने लगा। तो जब भी एक बार कस्टमर ने इंजन ऑयल बाहर से डालाया था, तो ज़्यादा दिन भी नहीं हुआ, तो अचानक से ऐसा नॉइज़ आने लगा है। तो सबसे पहले खोल लेंगे। तो सबसे पहले देखो हम लोग पूरा खोल लिए, और ये जो देख रहे हैं ना आप लोग डी कॉम्प्रेसर, तो ये सब नया लगा दिए ऑलरेडी। क्योंकि पूरा शुरू से दिखाएंगे तो वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं छोटा वीडियो देता हूँ गाइस, क्योंकि आप लोग पूरा देख सकते हो। तो अभी इसका पूरा मैग्नेट कवर ही खोल लिए, क्योंकि टाइमिंग चेन डाल दिए और डी कंप्रेसर भी डाल दिए। तो अभी आप लोगों को दिखाएंगे इसका डैमेज पार्ट, जो एक्चुअली क्या क्या दिक्कत था वही दिखाएंगे। तो अभी भाई ने पूरा रॉकर को एडजस्ट कर लिया। तो ये रहा डुप्लीकेट ऑयल फिल्टर। तो देखो ऑयल का कंडीशन कुछ ऐसा हो गया था, मैं क्या ये बताऊँ। तो इसीलिए मैं बोलता हूँ जब भी इंजन ऑयल डालना है तो बढ़िया इंजन ऑयल डालिए, जो जेन्युइन इंजन ऑयल होता है वही डालिए, ठीक है। और थोड़ा बहुत नॉलेज भी ले लीजिए एक्चुअल में पार्ट्स क्या क्या चाहिए, ठीक है। बाइक में सबसे पहले बढ़िया इंजन ऑयल, बढ़िया कूलेंट, और आपका फ्यूल का जो टैंक का फ्यूल होता है वो भी बढ़िया। देखो इसका डीप कंप्रेसर पूरा टूट के एकदम अंदर में, ये वाला पार्ट जो है, ये वाला पार्ट एकदम अंदर में चला गया था मैग्नेट साइड कवर में। तो उसको भी पूरा खोल के बाहर कर दिए, क्योंकि ये सब छोटा छोटा पार्ट रहेगा तो बाद में कोई भी बियरिंग में दिक्कत हो सकता है। इसीलिए पूरा खोल के चेक कर लिए, एकदम बढ़िया है, कोई भी दिक्कत नहीं है। देखो अभी रॉकर वगैरह सारा कुछ भाई ने बढ़िया से एकदम एडजस्ट कर दिया, हो गया। तो फाइनली अभी आप लोग बाइक का साउंड चेक कर सकते हो कैसा हो गया। तो आप लोग साउंड चेक कर लिए, इसमें ज़्यादा खर्चा नहीं आया गाइस। तो खर्चा का बात कर लेते हैं अभी। टाइमिंग चेन का प्राइस था गाइस 313 रुपया, और डी कंप्रेसर का जो प्राइस था 248 रुपया था। बाइक का जो साउंड चेक किया ना आप लोग, एकदम शोरूम कंडीशन हो गया गाइस। तो बाइक हो चुका है बिल्कुल कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।